हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक के पेशे से कॉन्स्ट्रिक्टेड थ्रोट का ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। अब कॉन्स्ट्रिक्टेड थ्रोट का मतलब क्या होता है, पहले तो ये समझ लीजिए। इसका मतलब होता है जो हलक में टॉन्सिल्स से थोड़ा सा नीचे है, जो नली होती है उसमें हलक के पास अंदर अगर रुकावट होने लगती है। अब रुकावट किस किस तरह से हो सकती है? एक चीज़ नज़ला, खांसी, ज़ुकाम। दूसरी चीज़ टॉन्सिल्स रिलेटेड अगर प्रॉब्लम हो गई, टॉन्सिलाइटिस हो गई, टॉन्सिल का इन्फेक्शन अगर हो गया है, या मम्स हो गए हैं, इस तरह से कुछ भी अगर हुआ है, या फिर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है, या फिर किसी भी तरह से फीवर या इन्फेक्शन होने की वजह से अगर आपके हलक में ब्लॉकेज आ रही है और वो इतना तगड़ा हो रहा है कि कोई चीज़ निगलना मुश्किल हो रहा है, सांस लेना मुश्किल हो रहा है, क्योंकि ज़ुकाम इतना तगड़ा है कि हर तरफ से ऐसा लग रहा है कि जैसे सब कुछ बंद बंद सा है। और रनी नोज़ यानी नाक बह भी रही है, आंखों से भी पानी बह रहा है, कफ भी निकल रहा है, साथ में खांसी भी हो रही है, मल्टीपल एक साथ प्रॉब्लम हो रही है। क्योंकि ये क्या हो रहा है, ठंडे का सीज़न है। ठंडे के सीज़न में लोगों में हवा ठंडी में जो होता है ध्यान नहीं देता, ठंडी हवा का प्रॉब्लम लग जाती है, हो जाती है। और कुछ लोगों की इम्यूनिटी वीक होती है, जिसकी वजह से उन्हें इजीली कफ रिलेटेड कॉमन कोल्ड प्रॉब्लम आ जाती है। और फिर क्या होता है, थ्रोट में प्रॉब्लम आ जाती है। और हलक में जो ये जो गले की यहाँ की एरिया होता है, इस जगह बहुत तेज़ दर्द होने लगता है, जो थायराइड से थोड़ा सा ऊपर वाला हिस्सा होता है, थायराइड ग्लैंड से ऊपर वाला हिस्सा। और उसमें गले को लोग पकड़ के बैठ जाते हैं, ना तो उस गले पे क्या करें कि कुछ कर भी नहीं सकते, क्योंकि ना तो सिकाई कर सकते हैं, ना कुछ और कर सकते हैं। और लोग नमक के पानी के गरारे भी खूब कर रहे होते हैं, काढ़े भी खूब सारे पी रहे होते हैं, तब भी उनकी ये सॉल्यूशन नहीं हो पाता है और वो उनको परेशानी होती रहती है। फिर सांस लेने में ना नाक से सांस नहीं ले पाते हैं, और पूरी नेज़ल कैविटी में ब्लॉकेज आने लगती है। क्या होता है कि सांस वाली नली भी चोक होने लगती है और सांस लेना मुश्किल हो जाती है नाक से। फिर मुंह से सांस लेते हैं, फिर मुंह से भी सांस नहीं ले पाते, फिर लेटना चाहते हैं, लेट नहीं पाते, बार बार सांस नहीं आती, फिर उठ के बैठ जाते हैं। तो इस तरह से प्रॉब्लम होने लगती है। अगर इस तरह प्रॉब्लम हो रही है, बाकी तो आपने डॉक्टर को दिखा लिया, उसका ट्रीटमेंट अगर आपका फीवर है या कुछ और प्रॉब्लम हो रही है तो आपने ले रखा है, वो कफ की दवा पी रहे हैं, तब भी सॉल्यूशन नहीं हो रहा है, तो आप ये सिंगल पॉइंट ट्रीटमेंट लगा लीजिए ताकि आपको ये रिलीफ दे दे और जो वहाँ की ब्लॉकेज है उसको खोल दे और सांस लेना मुश्किल वाली जो प्रॉब्लम है ख़त्म हो करके ईजी कर दे सांस लेना। साथ ही साथ खाने को निगलने, पानी को पीने में जो प्रॉब्लम हो रही थी उसको भी ईजी कर देगा, ठीक है, उसको भी सॉल्व कर देगा, इसको कंट्रोल कर देगा। अगर इन्फेक्शन बढ़ रहा है हलक में, थ्रोट में, या फिर टॉन्सिल्स में, या फिर नेज़ल कैविटी में, तो ये उस इन्फेक्शन को भी ख़त्म करने की कोशिश करेगा, ठीक है, यानी उसको भी रिलीफ मिलेगा, ये उसको ड्रेन करने का काम करेगा। इससे क्या होगा, वो चीज़ को खोल देगा। अगर वो चीज़ बंद अंदर से सूज के दबाव पड़ रहा है और वो चीज़ में पासेज नहीं बन पा रही है, पासेज नहीं हो पा रहा है, यानी उसमें जो आने जाने का रास्ता है वो उसमें प्रॉब्लम आ रही है, उस चीज़ में हवा में या पानी में, खाने में, किसी चीज़ को ऊपर नीचे आने जाने में रास्ता नहीं मिल रहा है, तो ये उसको खोलेगा भी, ठीक है। इसको क्या होगा, ये पॉइंट लगा करके एक तो आपको रिलैक्स भी माइंड फील करेगा। दूसरी चीज़, अगर आपके हेडेक भी हो रहा है, सिर दर्द, इंसोम्निया की प्रॉब्लम भी हो रही है, क्योंकि इसकी वजह से नींद भी सही से नहीं आती, नींद भी टूटती रहती है, चाहे वो दिन में भी सोए तो दिन में भी नहीं सो पाते हैं, फिर वो गर्म चीज़ें ओढ़ते रहते हैं, गर्म कपड़े, रज़ाइयाँ, कंबल, फिर इतने सारा गर्म के सिकाए, तब भी सॉल्यूशन नहीं हो पाता, हीटर भी लगा लेते हैं। तो जब ये सब चीज़ें नहीं कंट्रोल में आ रही तो आप ये पॉइंट को लगाइए और आपको इजी होगा, ठीक है, अच्छा लगेगा। लगाने के लिए ज़रूरत होगी डॉक्टर टेप की, पेपर टेप की, किसी मेडिकल या सर्जिकल की शॉप से ले लीजिएगा। 1/2 इंची का टेप है, स्किन फ्रेंडली टेप है, कोई और सा टेप नहीं यूज़ करेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब जो ये जिन्होंने कोर्स करा है उन्हें ये पता है कि आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर में यूज़ होती है ब्योल मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट होती है, टोन सीडर का काम करती है, प्लस माइनस एनर्जी होती है। नॉर्थ पोल, साउथ पोल, ये ब्योल मैग्नेट ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट करने के लिए, बैलेंस करने के लिए बनाई गई है। इसे पावर उतनी दी गई है जो ह्यूमन बॉडी के एक्यूप्रेशर पॉइंट को स्टिमुलेट कर सके और बैलेंस कर सके। जिनके पास मैग्नेट नहीं है, सॉल्यूशन ये है कि हर घर में मिल जाती है मेथी दाना। मेथी दाना फेनुग्रीक सीड्स कहलाती है, ये वही दाने हैं जो खाए जाते हैं। इनका काम होता है पॉइंट पे लगाने के बाद प्रेशराइज करना, ठीक है। और जब तक मैग्नेट नहीं है, अरेंजमेंट नहीं हो पा रहा, तो आप मेथी दाना लगा लीजिए। और मेथी दाने को डेली नए सीड्स लगाना होता है। अगर दिन में लगा रखा, 2-3 बार गीला हो गया तो उसको हटा दीजिए, फिर नया मेथी दाना अप्लाई कर लीजिए।
बियॉल मैग्नेट के साथ ऐसा नहीं होता है, बियॉल मैग्नेट गीले होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस ध्यान रखना पड़ता है निकल के ना गिरे। और पॉइंट जो मैं बताने जा रही हूँ TCM का बताने जा रही हूँ, जिन्होंने TCM पढ़ी है वो लोग समझ जाएंगे, बाकी लोग लोकेशन देख करके पॉइंट लगा लीजिएगा। TCM बियॉल मेरिडियन का चार्ट आपको ऑनलाइन गूगल सर्च करने पर इजीली मिल जाएगा। TCM बियॉल मेरिडियन के अकॉर्डिंग पॉइंट हाथों में आता है, बायलैटरल आगे पीछे दोनों हाथों में कम ज़्यादा हो सकते हैं, डिजीज़ और कंडीशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। इस पॉइंट जो TCM भी आयुर्वेदिक के पेशे का ही पार्ट है, और इस पॉइंट पे TCM वाले पे कलर नहीं लगाइएगा, मार्क नहीं करिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि हर डिजीज़ और कंडीशन के अकॉर्डिंग अलग अलग पॉइंट के अलग अलग कलर होते हैं। एक ही पॉइंट के अलग अलग कंडीशन के अकॉर्डिंग भी कलर अलग अलग हो जाता है, ठीक है। अभी या तो बियॉल मैग्नेट लगा लीजिए या फिर मेथी दाना लगा लीजिए, और फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लोकेशन समझिएगा, ये हमारी इंडेक्स फिंगर है। इंडेक्स फिंगर में जो हमारे थंब की तरफ मेरिडियन चलती है, तो देखिए लंग्स की मेरिडियन चलती है, लंग्स। ये जो लास्ट पॉइंट दिख रहा है नेल्स के फ्रंट वाले साइड में है, ये अपर फाइलेंस में कोने पे थंब साइड, लंग्स का 11 पॉइंट है, LU 11, ठीक है। इसको करना है इस कंडीशन के अकॉर्डिंग सीडेड। सीडेड करने का तरीका ये रहेगा कि बियॉल मैग्नेट आपके पेपर टिप में से दिखनी चाहिए येलो। ये देखिए, ये जो विजिबिलिटी है मैग्नेट की वो येलो है, और जो स्क्रीन पर टच होना है वो वाइट टच होना है। तो मैं आपको एक हाथ में तो मैग्नेट से लगा के दिखा दे रही हूँ, ये देखिएगा, ये लगा दिया है, येलो विजिबल हो रहा है। अब इस हाथ में मैंने कलर नहीं लगाया, मार्क नहीं कराया, मैं इस हाथ में आपको मेथी दाने से अप्लाई करके दिखा रही हूँ, ठीक है। तो जिनके पास मेथी दाना है वो मेथी दाना लगा लीजिएगा, जिनके पास बियॉल मैग्नेट है वो बियॉल मैग्नेट लगा लीजिएगा, जो चीज़ अवेलेबल है वो चीज़ लगा लीजिए। तो ये देखिए सीडेड कर दिया, येलो मैग्नेट मैंने ऊपर से भी लगा के दिखा दिया, टेप में से विजिबल नहीं हो रही थी, तो ये देखिए येलो विजिबल है। और इस हाथ में मैंने मेथी दाना लगा के दिखा दिया, तो मेथी दाना जब पहली बार लगाते तो इस तरह से 5 बार एक एक पॉइंट को प्रेशराइज करके छोड़ दीजिएगा मेथी दाने वाले को। बियॉल मैग्नेट को प्रेशराइज नहीं करा जाता, इस बात का ध्यान रखिएगा। इस पॉइंट को 10 से 12 घंटे लगा के रखिए और डेली लगाइए, जब तक कि आपकी जो ये प्रॉब्लम है सॉल्व ना हो जाए। अगर आपको कफ कॉमन कोल्ड हुआ है तो उसके पॉइंट अलग से ऐड ऑन करे जाएंगे, खांसी हो रही है तो पॉइंट अलग ऐड ऑन करे जाएंगे, और वो भी खांसी अगर वूपिंग वाली यानी कुकुर खांसी हो रही है तो उसके पॉइंट अलग होंगे, अगर सिंपल खांसी है तो अलग पॉइंट होंगे, और अगर बलगम पानी जैसे बह रहा है तो वो पॉइंट अलग होंगे, गाढ़ा जैसा बह रहा है तो अलग पॉइंट होंगे, पीला बह रहा है तो अलग पॉइंट होंगे, हरा जैसा दिख रहा है तो अलग पॉइंट होंगे। तो बलगम के टाइप से भी अलग पॉइंट हो जाते हैं, खांसी किस तरह की उसके पॉइंट अलग हो जाएंगे, फीवर साथ में है तो पॉइंट अलग हो जाएंगे। तो ये सब मैंने नहीं बताया है क्योंकि ये सब डायग्नोस करने के बाद ही बताया जाएगा। अगर टॉन्सिलाइटिस है तो उसके पॉइंट अलग हो जाएंगे, ठीक है। ये मैंने अभी आपकी जो थ्रोट में कंजेशन हो रहा है या फिर थ्रोट में कॉन्स्ट्रिक्ट हो रहा है, जो ब्लॉकेज आ रही है उसको खोलने के पॉइंट बता दिए हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ सिंगल पॉइंट उसी को एप्लीकेबल है, बाकी जो प्रॉब्लम हो रही है वो डायग्नोस करने के बाद और डिसाइड करा जाएगा कि किस तरह के पॉइंट एप्लीकेबल होंगे, क्योंकि हर किसी की प्रॉब्लम डिफरेंट होती है, इन्वॉल्वमेंट अलग अलग टाइप का हो सकता है, ठीक है, एक से जैसी नहीं होती है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा, सब्सक्राइब करेगा, लाइक करेगा, ताकि लोगों को पता चल जाए आयुर्वेद के पेशे से सभी तरह के डिजीज़ को ट्रीट कर देते हैं, क्योर कर देते हैं, कंट्रोल कर देते हैं, रूट कॉज को ठीक कर देते हैं, फ्यूचर में दोबारा प्रॉब्लम नहीं आती है। बस लाइफ स्टाइल को ठीक रखना होता है। बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, बेल आइकन में ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल जाएगा, और लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। थैंक यू, टेक केयर फ्रेंड्स। इस वीडियो का एंड तक देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। और मैं आयुर्वेदिक के पेशे उपचार प्रशिक्षक हल्द्वानी से बोल रही हूँ। जो लोग हल्द्वानी में रहते हैं वो लोग हल्द्वानी विजिट कर सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट नैनीताल लगता है, और जो लोग हल्द्वानी से बाहर है वहाँ के लोग ऑनलाइन कंसल्ट कर लीजिए। ऑनलाइन कंसल्टेंसी अवेलेबल है जो आउटसाइड ऑफ हल्द्वानी है, ठीक है। सी यू नेक्स्ट टाइम।